कृष्ण की गैया जो उसे कौन बचाए। कलयुग में जो युगो युगो सत्कार किया, कैसे अब वो लाचार हुई। जो असुरों को थी झेल गई, पर मानव से वो हार गई। अब राम नहीं ना कृष्णा है, ना मुरली ना है बाण धनुष। अमृत असुरों के हिस्से में और शिव भक्तों के मुख पर विष। रघुनंदन राजा राम कहा, नंद लाला कैसी लीला है। शिव पशुपति का न्याय कहाँ, जब बेजुबान को झीला है। जो दशानंद भी कर न सका वो काम।